तो दोस्तों स्वागत है आपका एम टेक्नो चैनल में। आज मैं कुछ डीआरडीओ से रिलेटिव, क्योंकि डीआरडीओ की तैयारी चल रही है तो उसके रिलेटिव मैंने कुछ क्वेश्चन इसमें डाले हैं, क्योंकि थ्योरेटिकली भी हैं और साइंस से रिलेटिव भी हैं, क्योंकि ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं जो मैंने इस वीडियोज़ में डाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को। शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना, क्योंकि आने वाली मेरी नई वीडियो आपको मिल सके। तो दोस्तों शुरू करते हैं वीडियोस। दोस्तों क्वेश्चन है फाइलिंग अलाउंस होता है, यानी कि इसमें पूछा गया है कि फ़ाइल का अलाउंस कितना रखा जाता है। अगर हम किसी जॉब पे फाइलिंग करते हैं तो उसके लिए अलाउंस कितना रखा जाता है। तो जो इसमें ऑप्शन है दोस्तों वो है ऑप्शन ए 0.025 से 0.05 mm, ऑप्शन बी 0.525 से 0.5 mm, ऑप्शन सी 0.025 से 0.5 mm, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो जो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन सी, यानी कि 0.025 से 0.5 का mm का अलाउंस हमेशा फाइलिंग में रखा जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाई कार्बन स्टील में कार्बन की मात्रा कितनी होती है। यानी कि पूछा गया कि हाई कार्बन स्टील जो मेटल होता है उसमें कार्बन की प्रतिशत मात्रा कितनी होती है। तो ऑप्शन दे रखे हैं दोस्तों 0.7 से 1.5%, ऑप्शन बी 0.25 से 0.7%, ऑप्शन सी 1.5 से 2% या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो जो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए, यानी कि 0.70 से 1.5 mm तक 1.5 mm% इसमें कार्बन की मात्रा होती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, स्पेनर किस धातु के बनाए जाते हैं। यानी कि जो स्पेनर होते हैं वो किस धातु के बनाए जाते हैं। तो ऑप्शन ए है निकल क्रोमियम स्टील, ऑप्शन बी स्टेनलेस स्टील, ऑप्शन सी वेनेडियम स्टील, ऑप्शन डी हाई स्पीड स्टील। तो जो इसमें करेक्ट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन सी, यानी कि स्पेनर हमेशा वेनेडियम स्टील से ही बनाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, 36% निकल मिलाने पर स्टील क्या बन जाता है। यानी कि हम स्टील में 36% निकल मिला दे तो वो कौन सा मेटल बन जाता है। ऑप्शन ए है दोस्तों कोबाल्ट, ऑप्शन बी इनबार, ऑप्शन सी वेनेडियम, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो जो इसमें करेक्ट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन बी, यानी कि स्टील में अगर 36% निकल मिला दिया जाए तो वो इनबार स्टील बन जाती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पूछा गया है, ये बहुत बार ये क्वेश्चन रिपीट होता आया है, हर एग्जाम में देखो ये क्वेश्चन रिपीट होके आता है। तो ये जो क्वेश्चन है वो लिखा है रेल की पटरियाँ किस धातु की होती हैं। यानी कि पूछा गया है रेल में जो रेल की पटरियाँ होती हैं वो किस मेटल की होती हैं। ऑप्शन दे रखे हैं मैग्नीज स्टील, ऑप्शन बी निकल क्रोमियम स्टील, ऑप्शन सी मॉलिब्डेनम स्टील, ऑप्शन डी कोबाल्ट स्टील। तो जिसमें करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए, यानी कि मैग्नीज स्टील की हमेशा रेल की पटरियाँ बना। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पिग आयरन को कौन सी भट्टी में पिघलाया जाता है। जो पिग आयरन होता है दोस्तों वो हमेशा किस में पिघलाया जाता है। ऑप्शन दे रखे क्यूपोला फर्नेस, ऑप्शन बी फुंडलिंग फर्नेस, ऑप्शन सी ब्लास्ट फर्नेस और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो जिसमें करेक्ट आंसर है दोस्तों हमेशा पिग आयरन को ब्लास्ट फर्नेस में पिघलाया जाता है। और जो ये क्यूपोला फर्नेस होती है दोस्तों ये हमेशा कास्ट आयरन के लिए होती है, यानी कि कास्ट आयरन क्यूपोला फर्नेस में तैयार होता है। और जो ये पुंडलिंग फर्नेस है दोस्तों ये हमेशा रोट आयरन के लिए यूज़ होती है, यानी कि रोट आयरन को पुंडलिंग फर्नेस में पिघलाया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, फाइलिंग की किस विधि में रेती को जॉब के कर्ण के अनुसार चलाया जाता है। ऑप्शन इन्होंने दे रखे हैं, ऑप्शन ए स्ट्रेट, ऑप्शन बी ड्रॉ, ऑप्शन सी क्रॉस, ऑप्शन डी कर्व। तो जो हमें हमेशा रेती को जॉब के कर्ण के अनुसार हमेशा क्रॉस में चलाते हैं, यानी कि ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ड्रिल जिग में बुशिंग की धातु होती है। यानी कि ड्रिल जिग जो होता है एक, उसमें जो बुशिंग होती है उसमें कौन सी धातु होती है, उसकी कौन सी धातु होती है। ऑप्शन दे रखे हैं, ऑप्शन ए माइल्ड स्टील, ऑप्शन बी कास्ट आयरन, ऑप्शन सी टूल स्टील, ऑप्शन डी कास्ट स्टील। तो जो इसमें करेक्ट आंसर है दोस्तों वो है ड्रिल जिग को हमेशा कास्ट स्टील से ही बनाया जाए। तो इसमें घ आंसर सही है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक एब्रेसिव नहीं है। हमेशा दोस्तों यहाँ पे कंफ्यूजन होता है कि पूछा जाता है कि कौन सा एब्रेसिव नहीं है और लड़के समझते हैं कौन सा एब्रेसिव है और गलत आंसर लगाते हैं। तो जिसमें ऑप्शन दे रखे हैं वो दे रखे हैं बालू पत्थर या फिर सिलिकॉन कार्बाइड या फिर कोरंडम या फिर डायमंड। तो जिसमें करेक्ट आंसर है दोस्तों जो वो है क्या सिलिकॉन कार्बाइड और एल्यूमिनियम ऑक्साइड
प्राकृतिक एब्रेसिव नहीं है। तो जिसमें करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी है, सिलिकॉन कार्बाइड। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, व्हील की ग्राइंडिंग करने वाली सतह को ठीक करना तथा उसे संकेंद्रित बनाना कहलाती है। तो जिसमें दोस्तों ऑप्शन है वो है ऑप्शन ए स्नैगिंग, ऑप्शन बी ग्लेजिंग, ऑप्शन सी बैलेंसिंग, ऑप्शन डी टूइंग। तो जिसमें करेक्ट आंसर है दोस्तों संकेंद्रित जब जिस उससे बनाते हैं उसको कहते हैं दोस्तों टूइंग, यानी कि ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, फोर्जिंग की जाती है। ऑप्शन ए धातु के गलनांक पर, ऑप्शन बी धातु के नीचे, ऑप्शन सी गलनांक से ऊपर, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो जिस पर करेक्ट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन बी, यानी कि गलनांक से नीचे हम फोर्जिंग करते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, साइन बार की लिस्ट काउंट होती है। साइन बार की लिस्ट काउंट कितनी होती है? ऑप्शन दे रखे हैं, ऑप्शन ए 1 मिनट, ऑप्शन बी 5 मिनट, ऑप्शन सी 0.01 mm, ऑप्शन सी डी 0.02 mm। तो जो इसमें करेक्ट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन ए, यानी कि साइन बार की 1 मिनट लिस्ट काउंट होती है। और जो 5 मिनट होती है दोस्तों वो होती है बेबल प्रोडक्टर की, वर्नियर बेबल प्रोडक्टर की 5 मिनट होती है। और जो 01 होती है वो माइक्रोमीटर की होती है दोस्तों, 0.01 mm माइक्रोमीटर की लिस्ट काउंट होती है। और 0.02 जो mm होती है वो होती है वर्नियर की लिस्ट काउंट। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, लेथ से पूछा गया है ये क्वेश्चन, लेथ पर पार्टिंग ऑपरेशन करना चाहिए। पूछा गया कि लेथ पर जब पार्टिंग ऑपरेशन करते हैं तो किस स्पीड पे करते हैं। ऑप्शन दे रखे हैं, ऑप्शन ए कम स्पीड पर, ऑप्शन बी ज़्यादा स्पीड पर, ऑप्शन सी या ये दोनों, यानी कि ए और बी दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो जो हमेशा पार्टिंग और थ्रेडिंग हम करते हैं दोस्तों वो करते हैं हमेशा कम स्पीड पर, यानी कि ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है दोस्तों। अगला क्वेश्चन पूछा गया है दोस्तों, लेथ से संबंधित है। लेथ सेंटर आर प्राइवेट विद द फॉलोइंग स्पेंडल टेपर, यानी कि लेथ के सेंटर में हमेशा कौन सा स्टैंडर्ड टेपर होता है। ऑप्शन दे रखे हैं दोस्तों, ऑप्शन ए मोस्ट टेपर, ऑप्शन बी ब्रिटिश टेपर, ऑप्शन सी मैट्रिक टेपर, ऑप्शन डी शार्प टेपर। तो जिसमें करेक्ट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन ए, यानी कि हमेशा लेथ के सेंटर में मोस्ट टेपर होता है। लेथ के सेंटर में हो गया या लेथ के टेलीस्टोक में हो गया, स्टैंडर्ड टेपर जो होता है वो होता है मोस्ट टेपर। अगला क्वेश्चन साइंस से है दोस्तों, पूछा गया है एक बैरल में कितने लीटर होते हैं। ऑप्शन दे रखे 159 लीटर, ऑप्शन बी 149 लीटर, ऑप्शन सी 169 लीटर, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो जो इस पर करेक्ट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन ए, यानी कि 159 लीटर एक बैरल में होता है। जो ये क्वेश्चन पूछे इसमें लिखे गए हैं दोस्तों, जो इसमें सारे क्वेश्चन हैं वो साइंस के ऐसे क्वेश्चन मैंने इसमें डाले हैं, साइंस और थ्योरी के, जो पिछले प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपरों में आ चुके हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों साइंस से, सबसे कम समय में सूर्य का चक्कर कौन सा ग्रह लगाता है। ये ग्रह से संबंधित क्वेश्चन है, तारामंडल से संबंधित क्वेश्चन है दोस्तों, कि सबसे कम समय में सूर्य का चक्कर कौन सा ग्रह लगाता है। ऑप्शन है, ऑप्शन ए बुध, ऑप्शन बी शुक्र, ऑप्शन सी शनि, ऑप्शन डी वरुण। तो जिसमें करेक्ट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन ए, यानी कि बुध हमेशा कम समय में सूर्य के चक्कर काटता है क्योंकि वो सूर्य के बहुत नज़दीक होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सूर्य का मध्य भाग कहलाता है। ऑप्शन ए है प्रकाश मंडल, ऑप्शन बी ओलिपस मैस, ऑप्शन सी क्रीट, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो जो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन ए प्रकाश मंडल। हमेशा सूर्य का जो मध्य भाग होता है प्रकाश मंडल होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हरा ग्रह किसे कहते हैं, यानी कि तारामंडल में जो हरा ग्रह है उसे किसे, उसका दूसरा नाम क्या है। ऑप्शन दे रखे हैं, ऑप्शन ए वरुण, ऑप्शन बी अरुण, ऑप्शन सी मंगल, ऑप्शन डी शनि। तो जो इसमें वरुण का दूसरा नाम ही हरा ग्रह है दोस्तों, इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस विटामिन का संबंध रक्त के थक्के से है। ऑप्शन दे रखे हैं, ऑप्शन ए विटामिन ए, ऑप्शन बी विटामिन बी, ऑप्शन सी विटामिन सी, ऑप्शन डी विटामिन के। तो जो इसमें करेक्ट आंसर है दोस्तों वो है रक्त का थक्का जो बनता है विटामिन के की कमी के कारण बनता है। तो इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन डी है। अगला क्वेश्चन पूछा गया साइंस से, मछली के हृदय की विशेषता है। ऑप्शन ए है इनमें से कोई शुद्ध रक्त होता है, ऑप्शन बी इनमें से केवल अशुद्ध रक्त होता है, ऑप्शन सी इनमें से शुद्ध और अशुद्ध रक्त दोनों होते हैं, ऑप्शन डी इनमें रक्त होता ही नहीं है। तो जो इसमें करेक्ट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन बी, यानी कि केवल अशुद्ध रक्त होता है।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, प्रकाश की गति किसके बीच से जाते हुए न्यूनतम होती है? ऑप्शन दे रखे हैं कांच, ऑप्शन बी निर्वात, ऑप्शन सी जल, ऑप्शन डी वायु। तो जो प्रकाश की गति किसके बीच जाते हुए न्यूनतम होती है वो होती है दोस्तों कांच। कांच के बीच हमेशा प्रकाश की गति जाते हुए न्यूनतम होती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पृथ्वी पर प्लायन वेग है। ऑप्शन ए 15 किमी प्रति सेकंड, ऑप्शन बी 21.1 किमी प्रति सेकंड, ऑप्शन सी 7.0 किमी प्रति सेकंड, ऑप्शन डी 11.2 किमी प्रति सेकंड। तो इसमें करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी है, यानी कि 11.2 किमी प्रति सेकंड की रफ्तार से प्लायन वेग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, नींबू नारंगी में कौन सा अम्ल होता है? ऑप्शन दे रखा है साइट्रिक अम्ल, ऑप्शन बी एसिट्रिक अम्ल, ऑप्शन सी इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन डी ये दोनों। तो जो इसमें करेक्ट आंसर है दोस्तों वो है नींबू और नारंगी में हमेशा साइट्रिक अम्ल पाया जाता है, यानी कि हमेशा खट्टा होता है इसलिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, शक्ति का मात्रक है। ऑप्शन दे रखे हैं न्यूटन, ऑप्शन बी जूल, ऑप्शन सी वाट, ऑप्शन डी कैलोरी। तो जो इसमें करेक्ट आंसर है दोस्तों शक्ति का जो मात्रक होता है हमेशा वाट होता है, यानी कि ऑप्शन सी करेक्ट है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, समुद्र की गहराई मापने वाला यंत्र है। ऑप्शन ए अमीनोमीटर, ऑप्शन बी अमीटर, ऑप्शन सी रडार, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो जिसमें करेक्ट आंसर है दोस्तों समुद्र की गहराई जो मापने वाला यंत्र है वो है अमीटर, यानी कि ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जल में घुलनशील विटामिन कौन कौन से हैं? ऑप्शन ए है विटामिन ए, ऑप्शन बी विटामिन बी, ऑप्शन सी विटामिन सी, ऑप्शन डी है दोस्तों बी सी विटामिन। यानी इसमें जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन डी, यानी कि बी सी विटामिन दोनों ही जल में घुलनशील होती हैं। थैंक यू दोस्तों मेरी इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियोज़ में, और मेरी अगली वीडियो जो है वो और भी ख़ास और बेहतरीन आने वाली है दोस्तों। तो मेरे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी ज़रूर